पूजार्थिकं नमोऽस्तुते। ओम चतुर्थ महात्मनं पवित्रं पावनाशनं आपदाहर्ते नित्यं लक्ष्मीं तिष्ठति सर्वदा। गंधचंद्रं चतुर्थ महात्मनं पवित्रं पावनाशनं आपदाहर्ते नित्यं लक्ष्मीं तिष्ठति सर्वदा। माल्यादीनि सुगन्धीनि मारुत्यादीनि मया प्रभो मया यतानि पुष्पाणि पूजार्थं प्रतिगृह्यताम्। पुष्पं पुष्पमाल्या माल्यादीनि सुगन्धीनि मारुत्यादीनि मया प्रभो मया यतानि पुष्पाणि पूजार्थं प्रतिगृह्यताम्। गजानन भूतगणाधिसेवितं कवित्थजम्बुवरशारभक्षकमवासुतं शोकविनाशहारकम् नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजं क्षमाप्रार्थनापूर्वकं नमस्कारं करोमि प्रणमामि। कर्पूरारार्तिज्ञम् ॐ चन्द्रमा मनसो जातचुचोः सूर्यो जायत शूद्रान्द्वायुषप्राणसंघादग्निरजायत। ओघरिः प्रतिमोद्भवस्पवतिः प्रसूपरिः असवायि वसतपरे मेरुदः पारश्वः प्रार्थनापूर्वकं नमस्कारं करोमि प्रणमामि। I request our dignitaries to take their respective seats and also to our audience, please take your seats. Continuing the chain of exhortation, first of all, before starting the session, I would like to express my deep gratitude and sadar naman to our Param Pooj Guru Sri Ravi Shankar Ji Maharaj for his kindness and blessing. In this session, I request our Honorable Vice Chancellor Sir to present bouquet to our respective guest, Professor R. K. Sinha Sir. In this beautiful morning, I, Dr. Ajay Kumar Gupta, on behalf of entire community of Sri Rabatwa Sarkar, welcome each and every one of you to the brainstorming lecture series on restoration of ecological integrity of River Ganga. We want to express heartfelt thanks to the IPUSC cell for organizing this lecture series. Before we get started, let's throw some light on purpose of the seminar. Dear friend, as you know that our Honorable Prime Minister Modi ji is very concerned with the River Ganga and its cleanliness. It is not that the earlier government did not want to clean the river. A campaign to restore the Ganga was initiated by the Prime Minister Rajiv Gandhi in 1984. But the problem of restoration is the huge and complex matter for our nation. So, continuing the chain of exhortation, I would like to start today's event by welcoming our guest, respected Honorable Vice Chancellor of Sri Mata Vaishno Devi University, Katra, Jammu and Kashmir, Professor Ravind Kumar Sinha Sir. I extend my heartfelt thanks and welcome to our Honorable Vice Chancellor Professor S. K. Singh Sir. Finally, I welcome our loving team, Professor Dr. R. R. Birali Sir. Thank you, sir. So, on continuing, I request our Honorable Vice Chancellor Sir. I request our sir to present state song. So everyone are requested to stand.
on their position. Extramural lecture series for this year. And when we are
We were planning for this lecture. The objective was very clear to us that the lecture series will give an impetus to the academic intent of the university in the very beginning of the academic session. So this was the basic purpose. My friend, the Dean of Academic Affairs, is also sitting on the dais. I must say that he is a sincere worker and sincere teacher. Sitting in the audience, the deans of the faculties, heads of the department, my younger colleague teachers, staff, and my dear students, girls and boys, both. Let me take this opportunity to extend a very warm welcome on behalf of the university and also on my own behalf to a very reverend known scientist and academic administrator, Padmasri Professor Arvind Kumar Sinha ji. Let me also take this opportunity to express our deep gratitude for having spared time from his very schedule. He is a sitting vice chancellor. And a sitting vice chancellor of any state university is very difficult to take some time out of the busy schedule. So thank you, sir, for sparing this time. It shows your keen interest for the academics and a special love for me, your younger brother. And I hope that he will keep on organizing us whenever we need his expertise, his guidance. Let me tell something about this university. This university was established in 2018 by Sri Ramakrishna Sarkar Kalyana Trust, a philanthropic organization engaged in education and service to social services. The mission of the trust is to improve the quality of life of human being by imparting cost-effective, low-cost, quality education to the youth, particularly of Madhya Pradesh and Chhattisgarh. And I must say that during the last 4 years of its existence, it has been succeeded to a great extent in its endeavor. And there are certain reflections which clearly indicate the success of this university. One which I would like to share with you, and particularly with my honorable guest, that within 3 years this university has been able to get the status of 12B of University Grants Commission. It's a rare, let me tell you, it's a rare recognition for any new university like us. More than 400 private universities across the country, and this status of 12B has been accorded only to 24. So you can very well imagine the 12B status matters to what extent. I must say that it has been possible only because of the vision of the management, Pujya Guruji, the guidance of Pujya Gurudev, the hard and dedicated work of the teaching and the non-teaching staff, and the entire university family. Only because of their sincere efforts, it was possible to have this recognition of 12B within such a short span of period. The university has 37 departments conducting courses ranging from engineering to education to nursing to management to commerce to arts to humanities. Presently, we are offering 118 programs at UG, PG and PhD level. And the total student population is 6,000 plus. Now the university has grown to a good extent. Now the primary requirement is to focus on the academics. Everybody who is associated with higher education will agree that the universities are known for its academics, particularly by the teachers and the students.
If you want to know the real academic worth of any academic institution, you just interact with a few faculty members and a few students. And you will have a good idea about the level of the academic depth of the university. So if we have to strengthen the academic intent of the university, we will have to focus on the teachers and the students. They will be the equal participant, equal contribution, there will be equal contribution of these two components of the university. I am not very happy to see the poor presence of the teachers as well as of the students. Let me remind you that the university management is spending a lot of money and a lot of things for inviting the professors, senior admissions of this level from across the country. Yesterday, day before yesterday, it was from Allahabad. Today, it is from Jammu and Kashmir. And a person who has spent a lot of time on research on Ganga from the beginning Gomukh to the Ganga Sagar. Day after tomorrow, we are going to have another very distinguished guest from Delhi, former UGC chairman and the former executive chairman of DEC. So you must understand and you must realize that the university is taking all the pains to invite these peoples. Hence, the university is trying to create all kind of facility, trying to facilitate this strengthening of the academics. But if these facilities are not used off optimally, then there will be no point in creating those kind of facilities. So I share this my feeling about the poor presence of the teachers as well of the students. The university has planned to organize such lectures continuously for 2 months in a good numbers. I hope that the teachers and the students, they will realize and understand the basic intention of the university, and they will respond properly to these kind of lectures in future. With these words, once again I extend a warm welcome to my guest, Professor R.K. Sinhaji, Padma Shri, and express my deep sense of gratitude for his presence, his sparing time for our teachers and students. And I am sure that the lecture that he will be delivering on the restoration of ecological aspect of your Ganga could be of a great benefit to the teachers and the students belonging to whatsoever discipline is. Maybe Hindi, maybe Hindi, English, or maybe nursing, etc. It will be useful and beneficial for each and everybody. It's a general kind of paper. So thank you very much. And once again, the gratitude of the university for coming over to this place. Thank you. Thank you, sir, for your encouragement. As all are aware about the ecological system, and sir has already told about the ecological system, so without wasting our time and your time also, I request our dignity chief guest to say their words on the ecological system and the restoration, how we can restore the Ganga River. So I once again welcome our chief guest and invite on the deck to say the details of River Ganga. Please.
आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। मैं आभार व्यक्त करता हूँ प्रोफेसर एस के सिंह साहब के प्रति, विशेष रूप से और इस विश्वविद्यालय के प्रति, उन्होंने मौका दिया मुझे आप लोगों से मिलने का, अपने कुछ अनुभवों को शेयर करने का। और इसके लिए मैंने जो एक टॉपिक चुना है वो टॉपिक बहुत ही जनरल नेचर का टॉपिक है, जिसमें क्योंकि गंगा एक नाम आते ही मन में आध्यात्मिक, सांस्कृतिक, सामाजिक, आर्थिक, वैज्ञानिक सारी पहलुओं पर हमारा ध्यान आकर्षित होता है। और इस तरह के किसी भी विषय में समाज के हर क्षेत्र के लोग और विशेषज्ञ जो जाते हैं, चाहे वो इंजीनियरिंग हो या एग्रीकल्चर हो या फिशरीज हो या सामाजिक विषय हो, सांस्कृतिक विषय हो, आध्यात्मिक विषय हो, इसलिए मैंने बहुत सोच समझ करके इस तरह के एक टॉपिक को चुना जो जनरल लोगों के इंटरेस्ट का होगा। चलिए नेक्स्ट। अब आप ये देखिए कि एक जमाने से आदमी नदियों का उपयोग करता रहा है ट्रांसपोर्ट के लिए, सामान लाने ले जाने ढोने के लिए, पानी सप्लाई करने के लिए, फ्लड कंट्रोल के लिए, कृषि के लिए, पावर जनरेशन के लिए, और अनादि काल से ये हो रहा है, आज ही विशेष रूप से नहीं है। लेकिन नदियों का स्वास्थ्य जैसे जैसे आबादी हमारी बढ़ी है और जैसे जैसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी का विकास हुआ है, तो मानव का क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव होता गया है। उस क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूवमेंट में प्राकृतिक संसाधनों का दुरुपयोग भी होने लगा है ज्यादा, और साथ साथ केवल हम एक्सप्लोइटेशन पर ज्यादा ध्यान देने लगे, ये नहीं सोचा कि प्राकृतिक संपदाएं अनंत नहीं है, और ये भी कभी नहीं ध्यान दिया कि हमारी जरूरत कितनी है। अपनी आवश्यकताओं को अगर हम कंट्रोल में नहीं रखेंगे तो प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण असंभव हो जाएगा। तो एक चिंता सी हुई कि गंगा जैसे नदी को अगर हम कंजर्व नहीं कर सकते हैं, उसके हेल्थ को रिस्टोर नहीं कर सकते हैं, तो ये तो इकोलॉजिकली डिग्रेड होता चला जाएगा, और उसके बाद इसमें जो पाए जाने वाले जीव जंतु हैं, जैव विविधता है, या जो भी इसका एक आर्थिक महत्व है, वो कम होता चला जाएगा। और यहां पर मैं ये भी बता देना चाहता हूं आप लोगों को कि किसी भी इकोसिस्टम का या प्राकृतिक रिसोर्सेज का 100% रेस्टोरेशन संभव नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि उसमें सोशल कंसर्न भी है, पॉलिटिकल कंसर्न भी है, इकोनॉमिक आर्थिक कंसर्न भी है। तो फिर हम चाहे कि गंगा नदी 1000 साल पहले, 500 साल पहले, 100 साल पहले जैसी थी, 100% वैसा ही हो जाए, यह संभव नहीं है।
क्योंकि इतनी आबादी बढ़ी है, हमें पानी भी चाहिए, भोजन भी चाहिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी, और नए नए टेक्नोलॉजी जब आए हैं तो नए नए मटेरियल्स भी हमारे सामने आ गए हैं जिसमें प्लास्टिक के बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट और ये सब हमारे प्राकृतिक संसाधन को कहीं ना कहीं प्रभावित करते हैं या उसको डिग्रेड करते हैं। तो द फंडामेंटल साइंटिफिक प्रिंसिपल इज दैट द इंटीग्रिटी ऑफ फ्लोइंग वाटर सिस्टम डिपेंड लार्जली ऑन देयर नेचुरल डायनामिक कैरेक्टर। नदियों को नदी नाम से ही क्या महसूस होता है, प्रवाह, फ्लो। झील है तो पानी स्थिर है, तालाब है पानी स्थिर है, समुद्र में भी प्रवाह नहीं होता है, टाइड्स होंगे उसमें, तो नदियों में प्रवाह, वो प्रवाह में अगर कमी आएगी तो स्वाभाविक है कि नदी का स्वास्थ्य खराब होगा। और नेचुरल फ्लो ऑफ रिवर वैरीज ऑन टाइम स्केल ऑफ आवर्स डेज सीजंस इयर्स एंड लॉन्गर। अब ये देखिए कि इस समय फ्लड सीजन है तो सारे नदियों में बाढ़ आ रहा है, गंगा में भी बाढ़ आ रही है, और ये भी समझ ले कि गंगा निकलती तो है कमुख से, लगभग 4,100 मीटर के ऊंचाई पर गौमुख ग्लेशियर स्थित है, बल्कि वो गंगोत्री ग्लेशियर का एक पार्ट है, वहां से निकलती है, तो उसका जो ढलान है उसे ग्रेडियंट कहते हैं। हिमालय में तो 1:67 है, लेकिन पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार में इसका ग्रेडियंट हो जाता है 6 इंच प्रति माइल, 1 मील में 6 इंच, यानी 1 मील दूरी तय करते हैं तो वहां से यहाँ की जो गहराई होगी वो 6 इंच होगी, यानी बिल्कुल फ्लैट। और जब फ्लैट होगी और इतने सारे सहायक नदियों का पानी भी उसमें आएगा तो बाढ़ की स्थिति बनेगी, पानी फैलेगा। तो आप कल्पना नहीं कर सकते हैं कि पटना के पास में बाढ़ के समय में तो 10 किलोमीटर चौड़ाई होती है गंगा की, पटना से 200 किलोमीटर नीचे भागलपुर के पास में 20 किलोमीटर चौड़ाई इसकी हो जाती है। और फिर तो और भी नदियां हैं, तो अगर बरसात के मौसम में देखें तो एक सीट ऑफ वाटर दिखता है पूरा का पूरा नॉर्थ बिहार। Environmental dynamism is recognized as central to sustaining and conserving native species, diversity and ecological integrity. तो भी देखिए उसमें रहने वाले जीव जंतुओं का भी बहुत बड़ा रोल है कि वो पानी को कितना साफ रखता है, कितना स्वच्छ रखता है, और साथ साथ कितना वो आर्थिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, खास करके लाखों फिशरमैन की जिंदगी उस पर डिपेंड करती है, किसानों के भी जिंदगी डिपेंड करती है, क्योंकि सिंचाई के पानी भी वहीं से मिलता है, बिजली भी पैदा करने लगी है सरकार। तो ये चीज है कि हमें नेटिव स्पीसीज यानी वहीं वहां जो पाया जाने वाला है उसको भी संरक्षित करना बहुत जरूरी है। तो इसके लिए रिवर का जो नेचुरल फ्लो है, जो उसमें पानी का बहाव है प्राकृतिक दृष्टिकोण से जो है, उसको बनाए रखना होगा। लेकिन अब इससे अंदाज कर लें कि 1938 में उस समय के बिहार के अंग्रेज गवर्नर ने मीटिंग बुलाए थे और उस मीटिंग में था कि बाढ़ को अगर हमें नियंत्रित करना है, फ्लड कंट्रोल करना है, तो क्या करने चाहिए। उसमें अगर एक पॉइंट में मैं उसका पूरा रिपोर्ट मेरे पास ओरिजिनल रिपोर्ट की कॉपी है मेरे पास 1938 का, उसमें यही कहा गया कि तटबंध का निर्माण यानी नदी के दोनों तरफ जब हम बांध जैसा बना देते हैं कि पानी बाहर न जाए, वो इसका कभी भी उपाय नहीं हो सकता है। नदियों में तटबंध का निर्माण कभी भी इसका उपाय नहीं हो सकता है और ये नहीं करना चाहिए। उसमें बड़े बड़े नेता हैं, देश रत्न राजेंद्र प्रसाद साहब भी उसमें भाग लिए थे, लेकिन जब देश आजाद होता है और देश की आजादी के बाद बाढ़ नियंत्रण के साथ साथ सिंचाई के लिए बात आती है,
हमारे देश के प्रधानमंत्री, उस समय के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, के एल राव इरिगेशन मिनिस्टर थे, उनके अध्यक्षता में टीम भेजते हैं चाइना, तो वहां वांगो नदी को कैसे उन लोगों ने नियंत्रित किया है, तो इंजीनियरों की टीम जाती है वहां, और वो जब लौट के वहां से आते हैं तो चाइना ने जितनी संपूर्ण बातें बताई उसमें से कुछ बातों को छुपा लिया, और उसके बाद से यहां पर ये लागू होने लगा कि हमें एक अपबंध बनाना चाहिए, नदियों पर बांध बनाना चाहिए। तो जब एक उदाहरण केवल मैं दे देता हूं कि जिस समय गंगा में, खास करके बिहार की बात अगर करूं तो 1950s में मात्र 125 किलोमीटर लंबा तटबंध था, बाढ़ प्रभावित क्षेत्र था 25 लाख हेक्टेयर। 1980 आते आते तटबंध की लंबाई हो गई 3500 किलोमीटर और बाढ़ प्रभावित क्षेत्र हो गया 68 लाख हेक्टेयर। यानी जैसे जैसे दवा देते गए बीमारी बढ़ता गया, लेकिन दवा देना बंद नहीं किए, क्योंकि उसके पीछे कुछ और इंटरेस्ट था, कुछ खास लोगों का। वो इंटरेस्ट था भ्रष्टाचार, पैसे कमाना, लोग मरते हैं तो मरे। क्योंकि मेरा ये मानना है कि कोई भी समाज या कोई भी परिवार वैसे जगह पर कभी नहीं जाकर बसेगा जहां उसके लिए जरूरत के संसाधन उपलब्ध नहीं हो। तो हजारों लाखों वर्ष से लोग बसे कैसे थे बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में, दे हैव लर्न टू लिव विद द फ्लड्स एंड दे हैव देयर ओन विजडम। लेकिन हमारे आधुनिक युग के अभियंता इंजीनियर लोग, जिसमें अधिकांश ने कभी गांव नहीं देखा था, विदेशों की किताब में पढ़ाई किए, पहुंच गए वहां बांध बनाने के लिए, गांव वालों से कभी संपर्क भी नहीं किए, उनकी कोई राय भी नहीं लिए, और सरकार का जो योजना था उसको लागू कर दिए। आज नतीजा क्या है कि इतना संपन्न किसान आज तो खैरात पर जीने को मजबूर हो गया है गंगा बेसिन में, चाहे वो इंस्टा यूपी का हो, बिहार का हो, या बंगाल का हो, या मैं थोड़ी देर के लिए कहूं तो शायद किसी भी नदी के साथ प्राकृतिक संसाधन के साथ अगर इस तरह से छेड़छाड़ किया जाएगा तो उसकी स्थिति यही है। नेक्स्ट, इकोलॉजिकल डिस्ट्रक्शन है क्या? इकोलॉजिकल डिस्ट्रक्शन फोकस ऑन रिपेयरिंग द डैमेज कॉज्ड बाय ह्यूमन एक्टिविटीज, ठीक है, to natural ecosystems and seek to return them to an earlier state or to another state that is closely related to one unaltered by human activities. जितना नजदीक तक हम उसको फिर से लौटा सकते हैं तो लौटाएंगे। So, ecological restoration और conservation ये दोनों सेम चीज नहीं है। Ecological restoration is distinguished from the practice conservation, which is primarily concerned with preventing further loss. तो conservation जो है, जिसको हम हिंदी में संरक्षण कहते हैं, कि अब आगे और ना बर्बाद हो, उतना तक हम अगर बचा लें, तो वो है conservation। लेकिन restoration है कि जो पहले की स्थिति थी, वहां हम किस हद तक वापस ला सकते हैं। तो ये एक clear समझ लीजिए restoration और conservation में difference। A critical step in restoration planning is to establish realistic goal. यहीं पर मैं कह रहा हूं कि हमें कोई भी जो योजना बनानी होगी, आज भी जो हमारी सरकार योजना बनाती है या आजादी के बाद जितने भी सरकार आई है योजना जो बनाती है, वो कभी भी रियलिस्टिक गोल नहीं होता, क्योंकि योजनाएं बनाई जाती हैं तो आइवरी टावर पर बैठ के बनाते हैं, जहां आम आदमी और समाज से कोई इंटरेक्शन नहीं है, और योजना बनाने वाले जितने भी लोग हैं, चाहे वो सीनियर सिविल ऑफिसर्स हो, आईएएस हो, इंजीनियर हो, उनको ग्राउंड रियलिटी पता ही नहीं है योजना बन रहा है। नतीजा है कि आप देख लें कि योजनाओं का जितना लाभ मिलना चाहिए वो कभी नहीं मिल पाया इस देश में। तो एक तो है कि उनको रियलिस्टिक गोल नहीं पता है,
actual target should be tailored with local ecological, social, legal, economic condition. स्थानीय जो भी वहां की कंडीशन है उसको ध्यान में रख करके वहां के लिए बनाया गया, तो नहीं बनाया गया. नेक्स्ट, अब इकोलॉजिकल इंटीग्रिटी क्या होता है? जैसे आदमी के लिए भी कहते हैं ना, किसी अधिकारी के लिए भी कहते हैं, टीचर के लिए भी कर सकते हैं, तो भाई इसकी इंटीग्रिटी सही है कि नहीं है. एक तरह से आप मान लें कि संपूर्ण चरित्र ईमानदारी उसमें है, काम के प्रति कमिटमेंट है, या इस तरह के जितने भी गुण हो सकते हैं वो इंटीग्रिटी ही कहते हैं. इसीलिए जिस कोई ऐसा होता है आदमी तो लोग कहता है कि वह इंटीग्रिटी वाला आदमी है, यानी उसका चरित्र और स्वभाव सारे बहुत अच्छे हैं. तो उसी तरह से इकोलॉजिकल इंटीग्रिटी भी है, टू अ ग्रेट एक्सटेंट इट मींस होलिस्टिक एंड इंटीग्रेटेड अप्रोच टू सस्टेनेबल डेवलपमेंट व्हिच विल गाइड ह्यूमैनिटी टू लिव इन हार्मनी विद नेचर. क्योंकि आदमी का स्वभाव तो शुरू से ही रहा है कि प्रकृति के साथ मिलकर ही रहा है, कि कभी प्रकृति को इतना नहीं दोहन किया है कि खुद के अस्तित्व पर खतरा आ जाए. ये आदमी ने स्वभाव नहीं रहा है. कभी ये जब लोभ हुआ है कि जितना खा लिए से तो खा लिया, इतना खा लो कि हम खाते खाते मरे और बाकी को खाना भी ना मिले, तो जंगल को भी पूरा काट दो, माइनिंग भी इतना कर लो, जितना मिसयूज कर सकते हैं करो, तो तभी समस्या से उत्पन्न होती है. तो हर नेचर के साथ एक हार्मोनियस रिलेशनशिप होना चाहिए. जैसे मैं बहुत सिंपल सा उदाहरण देता हूं, स्टूडेंट लाइफ से मैं करता भी आया हूं, सीखा भी स्टूडेंट लाइफ में, कहीं भी अगर एक्स्ट्रा बिजली चल रहा है उसको स्विच ऑफ कर दो, नल का पानी बंद कर दो. क्लास से अगर निकल रहे हो तो क्लास के अंतिम लड़के के लिए यही रहता था कि चक्षण तुम सारे स्विच को ऑफ करके निकलोगे, चाहे पंखा हो या लाइट हो, फिर जब आएंगे लोग तो ऑन हो जाएगा. बहुत सिंपल सा उदाहरण दे रहा हूं. क्या ये कभी जीवन में किए आप लोग? आज भी मैं करता हूं. एक भी एक्स्ट्रा अगर कहीं जल रहा है तो मैं उसी समय ऑफ कर दूंगा, उसको खुद चाहे ऑफ कर दूंगा, किसी को कहूंगा नहीं. मैं भाई चक्षण में उठता हूँ, लाइट ऑफ कर देता हूँ, इसकी क्या जरूरत है, क्यों चला रहे हो? क्या जरूरी है कि हम नल खोल के पानी के नीचे बैठ जाए नहाने के लिए, घंटा पानी बहता रहे? क्या एक बाल्टी पानी से नहीं हम नहा सकते हैं, नहीं संतुष्टि होती है? व्यवहारिक बात में कर रहा हूं आपसे, ये जुड़ा हुआ है हमारे चरित्र से और हमारे प्राकृतिक संसाधन को बचाने के लिए. कितनी जरूरत है? To a great extent, it means holistic and integrated approach to sustainable development, which will guide humanity to live in harmony with nature, to restore health and integrity of ecosystem. Ecological integrity promotes the maintenance of ecosystem services for human well-being and poverty reduction. The goal of conserving ecological integrity is best addressed by maintaining or restoring the diversity of genes. जेनेटिक लॉस होता है, जब कोई प्रजाति विलुप्त हो जाती है तो जेनेटिक लॉस होता है. जब इकोसिस्टम थ्रेटन्ड होता है तो बहुत सारे सेंसिटिव एनिमल्स और प्लांट तो पहले खत्म हो जाते हैं, जो कि हमारे लिए प्राकृतिक संसाधन है. भले आज नहीं ज्ञान है हमको, लेकिन यही मैं दावे से कहता हूं कि वैदिक काल में हमारी जो भारतीय ज्ञान परंपरा थी उसके तहत जितने पशु पक्षी, जितने पेड़ पौधे, कीट पतंग, सबके बारे में हमारे महापुरुषों को उस जमाने में उनको ज्ञान था. और तभी तो उन्होंने कहा था कि भाई कॉमन आदमी के लिए दिखा कि हम में तुम में खड़े खड़ों में सब में भगवान है, किसी को मारो मत, खत्म मत करो. लेकिन आज तो हम भूल गए उस चीज को, अपनी भारतीय ज्ञान परंपरा वही हम भूल गए. The goal of conserving ecological integrity is best addressed by maintaining and restoring diversity, genes, species and communities native to the region. क्योंकि बहुत सारे ऐसे पेड़ पौधे जीव जंतु आपको मिलेंगे जो हो सकता है केवल छत्तीसगढ़ में मिलता होगा, केवल रायपुर के आसपास में मिलता होगा, केवल गंगा नदी में ही मिलता है. बहुत सारे ऐसे जीव जो दुनिया के दूसरे हिस्से में नहीं मिलते, अगर वहां से विलुप्त हो जाएंगे तो
क्योंकि दूसरे किसी जगह पर उनको बचाने का कोई तरीका भी नहीं है, कोई तरीका नहीं है। आप लोग शायद पता नहीं कितने लोगों को ज्ञात है कि चीता इस देश में मिलता था 1948 इसी छत्तीसगढ़ के बस्तर डिस्ट्रिक्ट में। तीन चीता देखे गए थे, तीनों को किसी ने उस समय गोली से मार खत्म कर दिया। उसके बाद चीता कभी दोबारा देखा नहीं गया इस देश में, विलुप्त हो गया 1948। फिर से हमारी सरकार भी नामीबिया से चीता लाने के लिए प्रयास कर रही है, उसको मध्य प्रदेश में कहीं रखा गया है। वो भी हमारी अपनी प्रजाति तो नहीं है, वो विदेश की प्रजाति है, सेम चीज सेम जेनेटिक मटेरियल नहीं है उसमें। एक एग्जाम्पल मैंने दिया, सो इट इज सिंपली कंसिस्टेंट विद विजन ऑफ इंटीग्रिटी विच इज होलनेस। इफ पार्ट्स आर मिसिंग इकोसिस्टम इज नॉट कंप्लीट। नेक्स्ट, प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल सबटल क्वालिटी ऑफ गंगा वाटर एक्सेप्ट अंटिल प्रोवेंट अदरवाइज rather than not accepting and established scientifically, so the next page here. तो आप देखें यहाँ कि गंगा के लिए क्या कहा गया है, अस्य जलस्य गुणस्य तत्वम् स्वादित्वम् स्वच्छतम् अत्यंत रुचितम् पचितम् पावनत्वम् पापहरितम् तृष्णा महत् मोह संघनम् दीप जलम् प्रज्ञाधरत्वम् इति और इसीलिए गंगाजल को अमृत माना गया था। नेक्स्ट, और ये सारे मंत्र थे जो कहता है कि भाई इन इस काम को मत करो गंगा के लिए, डिफिकेशन हो, इंप्रेशन हो, डिस्चार्ज ऑफ वेस्ट वाटर या थ्रोइंग यूज फ्लोरल रबिंग ऑफ दिस फील्ड, ये सारी चीजों के लिए जितना लिस्ट दिया हमारे, ये कहीं से और नहीं है, वेद से कुरान से दिया गया है। उस जमाने में जब हमारे यहाँ देश की आबादी कितनी कम रही होगी, तभी लोगों ने महसूस किया था कि इस काम को हमको नहीं करना चाहिए। मुझे याद है, आज तो मैं नहीं कर सकता हूँ, शायद इसके सिंह साहब बताएंगे कि दशाश्वमेध घाट में सांपों लगा के स्नान करना मना था बनारस में। 70 के दशक में मैं जब गया था तो ही पता लगा पहली बार कि यहाँ तो सांपों लगा के स्नान करना मना, नहीं लगा सकते। आज बनारस की भी गंगा वही हालत हो गई, प्रदूषित हो गई है। क्यों? क्योंकि हम लोग अपनी चीजों को भूल गए। मैंने कहा ना कि आज हजार साल का वेद का उम्र माना जाता है, महाभारत काल से पहले का है वेद, महाभारत का तो 5000 साल पहले माना जा रहा है। तो ये सारी चीजें हमारे यहाँ सामने आ गई थी। नेक्स्ट, ये वाटर इन हिमालयन रीजन, हिमालय एशिया का वाटर टावर कहा जाता है, और दक्षिणी ध्रुव और उत्तरी ध्रुव यानी अंटार्कटिका और आर्कटिक के बाद हिमालय में सबसे ज्यादा ग्लेशियर है, सबसे ज्यादा फ्रेश वाटर का भंडार है, यानी मीठे जल का भंडार हिमालय है। सो लार्जेस्ट कंसेंट्रेशन ऑफ ग्लेशियर्स आउटसाइड द पोलर कैप्स इज वाटर टावर ऑफ एशिया। दिस इंक्लूड्स खुंगु ग्लेशियर ऑफ एवरेस्ट, द हाइएस्ट ग्लेशियर इन द वर्ल्ड। बिकॉज ऑफ दिस द हिमालयाज आर ऑफन टॉप थर्ड पोल। हिमालय ग्लेशियर्स का 33,000 किलोमीटर स्क्वायर प्रोवाइडिंग, और आप ये देख रहे हैं कि 660 लाख लीटर पानी और 7 बड़ी-बड़ी नदियां निकलती हैं हर तरफ। आप देख रहे हैं कि दक्षिण में गंगा है, ब्रह्मपुत्र भी है, पश्चिम में सिंधु भी है, उत्तर में चाइना की यांग्त्सी नदी है, सालगिन जाती है पूरब की ओर, मेकोंग नदी जाती है पूरब की ओर जो कि 6-7 देशों से गुजरती है। इन सारे नदियों में पानी कहां से आता है? हिमालय से। नेक्स्ट, ये है पिक्चर के थ्रू मैं दिखा रहा हूं कि कौन कौन सी नदियां किधर निकल रही हैं। नेक्स्ट, ये है माउंट एवरेस्ट, ये भी शायद आपको पता होना चाहिए।
कि जहां आज गंगा बहती है, जहां आज हिमालय है, वो कभी कैसी सागर था, समुद्र था, आज का बे ऑफ बंगाल और मध्य सागर जो कि फ्रांस इटली के पास में है उसके बीच में जोड़ता था, ये आज का पूरा उत्तर भारत, हिमालय, पाकिस्तान, ईरान, इराक, या इस तरह से चले जाए आप जॉर्डन से सीरिया, सारे के सारे समुद्र थे। जियोलॉजिकल अगर आप लोगों ने पढ़ा है कभी, तो जिस तरह से प्लेट के मूवमेंट्स हुए हैं वो इंडियन प्लेट से दूसरा है, तो धीरे धीरे सचे सागर ऑग्मेंटेट होता गया है और हिमालय ऊंचा होता चला गया, हिमालय बनता गया है, और इसीलिए हिमालय सेडिमेंट्री रॉक से बना हुआ है, वोल्केनिक रॉक से नहीं बना है। और यही कारण है कि हिमालय में बरसात हो रहा है, आप लोग टीवी में देखते होंगे लैंडस्लाइड हो रहा है, बादल फट गया तो इतने सारे इतना बड़ा चट्टान गिर गया, रोड बंद हो गया, गांव बह गए, क्योंकि स्टेबल नहीं है, ऊपर से हम छेड़खानी कर रहे हैं। तो ये है हमारा महत्व हिमालय का। और आज प्रमाण के रूप में कश्मीर में भी, चाहे उत्तराखंड हिमाचल में भी, पहाड़ों के ऊपर में बहुत ऊंचाई पर जाकर के भी फॉसिल लोगों ने कलेक्ट किया है, डायटम से फॉसिल मिलते हैं, क्योंकि वो समुद्री जीव एक प्लांट हुआ करता है, डायटम का स्केलेटन बना होता है सिलिका का, इसलिए वो प्रिजर्व हो गया है और आज भी मिल रहा है, वो बताता है यहाँ पर समुद्र था। बहुत सारे प्रमाण है लेकिन एक बायोलॉजिकल प्रमाण भी मैं दे रहा हूँ आपको। नेक्स्ट, ये देखिए कि गंगा का जो ओरिजिन है वो गोमुख ग्लेशियर से मैं दिखा रहा हूँ। और पहले जब कहते हैं कि राजा भगीरथ इस समय तपस्या किए थे, गंगोत्री से गंगा निकलती थी, आज वहां से 18 किलोमीटर और पीछे चली गई है, गोमुख से निकल रही है। मेरा सौभाग्य मुझे जाने का मौका मिला है वहां, मैं 1997 में गया था गोमुख। और गंगा जो निकलती है वो गंगा नाम से नदी नहीं निकलती है, वो भागीरथी नाम से निकलती है। और दूसरी नदी ये भगीरथ खड़क ग्लेशियर और सतोपन ग्लेशियर है, जहां से अलकनंदा निकलती है, ये बद्रीनाथ की तरफ से आती है। और दोनों नदियां 200 किलोमीटर तक अलग अलग बहती हैं और दोनों फिर आके मिलती है देवप्रयाग के पास में, जहां से नदी का नाम हो जाता है गंगा। नेक्स्ट, ये गोमुख का पिक्चर है जो खुद मैंने लिया है उस समय जब मैं गया था वहां। तो ये केव जो दिख रहा है ब्लैक, काफी बड़ा सा होल जैसा, उसके पीछे जो शिवलिंग है और ये गंगोत्री ग्लेशियर का ही पार्ट है। नेक्स्ट, ये आप ध्यान देखें, यहां से अगर समझ में आता है तो मैं बताना चाह रहा हूं कि हिमालय इतना अनस्टेबल क्यों है। ग्लेशियर कहते हैं हिमनद को और फ्लूवियल डिपॉजिट कहते हैं जब नदी किसी चीज को बहा के दे जाती है। तो ग्लेशियर तो हो गया, हिमनद बड़ा सा बर्फ का चट्टान है, वो अगर मान लिया कि खिसकता है, पिघलता है, खिसकता है नीचे, तो क्या करेगा, छोटे छोटे कण को पहले छोड़ेगा और बड़े बड़े जो बोल्डर है उसको दूर तक घसीट के ले जाएगा, ठीक है ना। नदी क्या करेगा, नदी बड़े पत्थर को पहले छोड़ देगा, वो बालू को और फिर उसके जो सेडिमेंट है उनको लेके दूर तक ले जाएगा। तो ये हिमनद का जो ग्लेशियर डिपॉजिट का कैरेक्टर है, आप देख रहे हैं नीचे बालू दिख रहा है, ऊपर में बड़े बड़े बोल्डर और पत्थर दिख रहे हैं, ये बिल्कुल इसको अनस्टेबल बनाता है। पानी पड़ेगा नीचे का बालू खिसक जाएगा, ऊपर से पूरे पूरे चट्टान खिसक जाएगा, समझ रहे हैं मेरी बात। तो ग्लेशियर डिपॉजिट और फ्लूवियल डिपॉजिट में ये अंतर है। नेक्स्ट, ये गंगा गॉर्ज में दिख रही है, जिस रास्ते से मैं जाता हूं वहां गोमुख ऐसे लोग जाते हैं, तो लगभग 3000 फीट नीचे गॉर्ज में पतला सतला दिखता है गंगा का। नेक्स्ट, ये है गंगोत्री, एक तरह से मैं गंगा के साथ आपको यात्रा ही करवा दे रहा हूं। ये गंगोत्री है और गंगोत्री में तो गंगा का मंदिर भी है, बड़ा इसको पवित्र तीर्थ स्थल माना जाता है। गंगोत्री से 18 किलोमीटर तो पैदल जाना पड़ता है, गंगोत्री 10,000 फीट की ऊंचाई पर है और गोमुख ये तो लगभग 13,000 फीट की ऊंचाई पर, 3,500 ऊंचाई
ये रास्ता मुश्किल से एक हाथ चौड़ा है, नीचे में 3000 फीट नीचे गंगा बह रही है, दूसरे तरफ गंगा पर्वत है 3000 फीट 2000 फीट। नेक्स्ट, इसके फिर जो नीचे आते हैं तो ये हर्षिल वैली, इसको लोग इंडिया का स्विट्जरलैंड कहते हैं। जाड़े के दिनों में काफी टूरिस्ट भी वहां आते हैं। 97 में अक्टूबर में मैं गया था, मैं आपको हर्षिल वैली का फोटो से दिखा रहा हूँ 97 का, और जो 2010 का दिखा रहा हूँ हर्षिल वैली में खुद गया था जनवरी के महीने में, तो सिर्फ बर्फ ही बर्फ था। ये बहुत ही खूबसूरत जगह है, लेकिन आज हर्षिल वैली की खूबसूरती पर बहुत बड़ा खतरा आ गया है। नेक्स्ट, ये देखिए इस तरह के जो पानी आता है वाटरफॉल जिसको झरना कह रहे हैं, यही पानी हिमालय में जो बसे हुए लोग हैं, गांव है, उनके लिए जल का स्रोत है, उनके लिए पटवन के साधन हो, खेती करना हो, पशुपालन करना हो, घर का काम करना हो, स्नान करना हो, घर बनाना हो, सारा यही पानी से काम उनका होता है। नेक्स्ट, ये गंगा का नेचुरल फ्लो, ये 1997 में जो मैं पिक्चर लिया हूं। नेक्स्ट, अब देखिए कि 21वीं सदी में इतने सारे हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट भागीरथी बेसिन में भी और अलकनंदा बेसिन में भी आ गया है, जिसके चलते हर जगह कुछ दूर के बाद नदियों में बांध बनाया जा रहा है, पहाड़ों में टनल बनाए जा रहे हैं, पानी डाइवर्ट करके उसको टरबाइन चलाया जाएगा, बिजली पैदा किया जाएगा। तो नतीजा ये हुआ है कि आज हमारी नदियां, नेक्स्ट आगे आइए, ये स्थिति हो गई है गंगा की 2010 में उत्तरकाशी में। तो ये तो छोटा सा लेप कैसा बन दिया है, सब जगह बांध दिया गया। नेक्स्ट, ये देख लिया कि उत्तरकाशी के पास में कितना स्वरूप दिख रहा है, या तो बांध के चलते बड़ा सा लेप दिख रहा है या सूखा हुआ दिख रहा है, ये गंगा है हिमालय में। नेक्स्ट, टिहरी डैम 45 किलोमीटर आगे तक इतना बड़ा लेक बन गया है, हजारों फीट गहरा लेक बना है। अगर कभी दुर्भाग्य से भूकंप आता है, क्योंकि भूकंप प्रोन एरिया है हिमालय, टिहरी डैम अगर टूटा तो 10-5 जिले तो गायब हो जाएंगे, बह जाएंगे पूरे के पूरे। नेक्स्ट, ये है देवप्रयाग, एक तरफ से भागीरथी आ रही है, एक तरफ से अलकनंदा आ रही है, और यही इसका नाम गंगा होता है, यहां से गंगा कहलाती है। नेक्स्ट, इसके बाद नीचे तो फिर राफ्टिंग भी थोड़ा होता है, और ये जो राम झूला देख रहे हैं वो ऋषिकेश के पास में है। नेक्स्ट, और ये लक्ष्मण झूला, ये भी ऋषिकेश में है, बड़ा ही पवित्र स्थल है, ये बिल्कुल फुटहिल पर है, तराई में है, और यहां से कोई 30 किलोमीटर नीचे आके हरिद्वार है। नेक्स्ट, ये हरिद्वार है। अब आप देखिए कि यहां क्या किया गया है, ये जो आप देख रहे हैं चैनल जैसा, नहर के जैसा, इसमें लाइट इतना जल रहा है, वो हरकी पैड़ी है, वो नहर है, पश्चिमी गंगा किनारा, पश्चिमी गंगा नहर, गंगा को बांध करके जो बड़ा बराज है उससे 95-98% पानी को नहर में डाइवर्ट कर दिया गया, और नीचे तो गंगा बिल्कुल सूखी ही रहती है। इसी पर महाकुंभ भी लगता है, और इसी पर जितने भी पवित्र काम हम करते हैं वो इसी नहर पर करते हैं, गंगा में नहीं करते हैं, हरिद्वार में। नेक्स्ट, ये फिजिकल सेक्शन में दिखा रहा हूँ आपको कि ओरिजिन से लेके ऋषिकेश तक ग्रेडिएंट क्या है 1:67, फिर अपर प्लेन्स कहते हैं ऋषिकेश से इलाहाबाद जहाँ ग्रेडिएंट है 1:41, मिडिल प्लेन में इलाहाबाद को फरक्का है 1:13, और नीचे फिर जाकर के और फ्लैट हो जाता है, फरक्का को सागर आ जाए 1:24, ऑलमोस्ट फ्लैट है। लेकिन ये भी मैं बता दूं आपको कि फरक्का तक ही गंगा नाम है इसका, गंगा को वहां भी बांधा गया है, पानी को डाइवर्ट किया गया है फरक्का फुजर केनाल से, 36 किलोमीटर लंबा केनाल है, सूरज केनाल से भी बड़ा केनाल है, वो सूरज केनाल कभी सुने होंगे ना, जहां से हमारा व्यापार होता है वो भूमध्य सागर को जोड़ता है इधर अरब सागर से,
तो फरक्का के बाद फिर जो वो नदी है इनसे निकलती है जो हुगली कहलाती है कलकत्ता के पास में उसका फिर फरक्का से नाम से होता है भागीरथी, यानी पूरे स्ट्रेच में गंगा दो जगह भागीरथी कही जाती है। तो फरक्का के पास से 320 किलोमीटर तक भागीरथी नाम है। उसके बाद ये नदी टाइडल जोन हो जाती है, त्रिवेणी घाट है बंदर के पास में कलकत्ता में, वहां से वो हुगली नाम होता है इसका, क्योंकि टाइडल जोन ऑफ भागीरथी इज कॉल्ड हुगली और ये हुगली 190 किलोमीटर, यानी त्रिवेणी घाट से गंगा सागर की दूरी जो है 190 किलोमीटर है, रिवराइन डिस्टेंस है, रिवर की बात कर रहा हूँ, नदी से मैं डिस्टेंस बता रहा हूँ। नेक्स्ट, ये गंगा बेसिन है और ब्रह्मपुत्र बेसिन पर देखिए आप बांग्लादेश साइड में जहाँ वो इंडिया का भूटान का दिखा रहा है, और फिर छोटा सा उजला सा मेघना बेसिन है। ये गंगा ब्रह्मपुत्र मेघना बेसिन जो इंडिया बांग्लादेश में है, ये पूरे दुनिया का मात्र 0.12% यानी पूरे अर्थ का क्षेत्र है इसका, कितना 0.12%, जहां 10% से ज्यादा आबादी दुनिया में रहती है, यानी 100 गुना से भी ज्यादा घनत्व वाला आबादी है दुनिया का, जो एवरेज डेंसिटी है आदमी की पॉपुलेशन का उसका 100 गुना ज्यादा गंगा ब्रह्मपुत्र गंगा बेसिन। नेक्स्ट, ये बेसिन की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है कि ड्रेनेज एरिया कितना है और पर मीटर कितना पानी उसमें आता है, एनवायरमेंट डिस्चार्ज क्या है नदी का। नेक्स्ट, अब ये देखें कि बांध बनाने का असर हुआ है कि कानपुर के पास गंगा देखिए कैसी हालत में है गर्मी के महीने में, और शारदा नदी जिसको नेपाल में महाकाली नदी कहते हैं, जो उत्तराखंड और नेपाल का बॉर्डर है, वो शारदा नदी शारदा नगर एक बराज है उसके पास में इसकी यही स्थिति है। नेक्स्ट, वाराणसी के पास में तो गंगा का क्या कहना है, उसके लिए तो एक आस्था ऐसी है जुड़ी हुई कि कुछ भी हो गंगा गंगा है। नेक्स्ट, ये मैं पटना के पास का 2016 का फोटो आपको दिखा रहा हूं, मैंने कहा ना कि 10 किलोमीटर इसकी चौड़ाई हो जाती है, तो दूसरा किनारा तो दिखता ही नहीं बाढ़ के समय, अगस्त महीने का ही फोटो वो लिया हुआ है, शायद 21 अगस्त या कुछ ऐसे था समय। नेक्स्ट, तो गंगा कटाव भी करती है, गांव के गांव को काटते रहते हैं, तो ये जो देख रहे हैं एक पीला जैसा खड़ा तो किसी के आंगन में कुआं था, घर तो खत्म हो गया, ये ईंट का जो कुआं का दीवार था वो बचा हुआ है कुआं, ये पटना के पास का ही है, पूरा गांव खत्म हो चुका है, बंगाल में इसी तरह से पुराने पुराने जो पेड़ है उसके किनारे कितने गिर रहे हैं, अभी हाल में भी टीवी में कई दिनों तक दिखाया है कि यूपी में बलिया में बहुत बड़ा पेड़ है अचानक से वो घाघरा नदी में गिर गया, जिस पेड़ को पता नहीं कई सौ साल पहले बताया जा रहा था। नेक्स्ट, और गंगा के फ्लैट प्लेन में आप ये समझ लें कितने वेजिटेशन थे, खास करके सरकंडा का जो सैक्रम कहते हैं वो बहुत होता था, बहुत अच्छा सॉइल माइंडर होता है, जैसे जैसे आबादी का दबाव पड़ा है तो हम खेती करने लगे किनारे किनारे में, अब ट्रैक्टर से भी जोत रहे हैं, बिल्कुल वाटर लाइन तक खेती कर रहे हैं, और जब पानी आए बरसात होगा तो सारा सेडिमेंट बांध के गंगा में आएगा, पूरा चौड़ी गंगा में सेडिमेंट बहुत भरता चला जा रहा है, तो पानी रखने की क्षमता गंगा के कम होते जा रही है, जब कम होगा तो फिर पानी फैलेगा, प्रचलित भोपाल की विशेषता होगी जो दिखाया मैंने आपको। नेक्स्ट, ये एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट तीर्थ स्थल है बिहार में भी, सुल्तानगंज में अजगैबीनाथ का मंदिर है, और वहां से लोग जल उठा करके देवघर ले जाते हैं जल धारने के लिए, तो वहां पर गंगा में भी एक जगह है जहां की गंगा में आइलैंड है पत्थर का,
उसको आइजल बाग कहते हैं, हमारे गांव के पास में है। तो वहां जहां पानी इतना ज्यादा होता था, देखिए कि लोग अपने जानवरों को पार कर रहे हैं सीधे गंगा क्रॉस करके, आदमी भी पार हो रहा है, कोई पार। ये मैं दिखाने के लिए आपको कह रहा हूँ कि कितना कम पानी हो गया है उस जगह पर जहां की 50 फीट 60 फीट गंगा की गहराई होती थी। नेक्स्ट नेक्स्ट, इतने सारे बैराज तो गंगा के मेन स्टेम पर बना हुआ है, पहले का 80 की बात कर रहा हूं, आज तो हाइड्रो इलेक्ट्रिक वाले पे साइकिल आ गए केवल हिमालय में। तो बनेरी बैराज था उत्तरकाशी के पास, टिहरी गढ़वाल के पास बना, चीला है ऋषिकेश के पास, भिलगौड़ा हरिद्वार में है, बुल्ली गंगा बैराज बिजनौर में है, लोअर गंगा बैराज नरोरा में है, कानपुर बैराज कानपुर में है, और फरक्का बैराज बंगाल में, झारखंड और बंगाल के बॉर्डर से मुश्किल से 2 किलोमीटर नीचे बंगाल में बना हुआ है। ये फरक्का इसलिए बनाया गया था कि हुगली में फ्रेश वाटर भागीरथी के थ्रू जाना कम हो गया था, सैलिनिटी बहुत बढ़ रही थी, सेडिमेंट को डाउनस्ट्रीम तक कैरी नहीं कर सकता था, लोगों को पीने का पानी सारा खारा हो गया था। तो फिर भारत सरकार ने वहां 2.54 किलोमीटर लंबा बैराज बनाया है गंगा पर, और नदी के पानी को डाइवर्ट किया गया है भागीरथी होते हुए हुगली में, ताकि सेगमेंट भी नीचे जाए, हमारा व्यापार चलता रहे, डायमंड हार्बर में हमारे सिप आ सके, इन चीजों के लिए। नेक्स्ट, इरिगेशन किनार भी काफी बने हुए थे, अब तो और ज्यादा बढ़ रहा है। नेक्स्ट, ये तो गंगा के जो और सहायक नदियां हैं उसका हमने कुछ डिटेल दिया है, आप लोगों के पास में रहेगा ये पावर पॉइंट, आप चाहें तो कभी भी इसको डिटेल देख सकते हैं जिनको भी इंटरेस्ट होगा। नेक्स्ट, ये फरक्का बांध का फोटो है, देख लीजिए कि गंगा में 91 में ये हालत था कि हम अपनी छोटी सी चप्पू से चलाने वाला जो मछुआरों का नाव होता है डेंगी, वो लेकर के मैं पटना से गया था, 7 दिन 8 दिन के बाद पहुंचा वहां, तो उस गंगा में हमारा नाव चल ही नहीं सकता था, क्योंकि इतना उसमें अलगल ब्लूम भर गया था पूरे गंगा में, फिलामेंटस अल्गी, और नीचे भी पूरा उसका दिख रहा था, अंदर वाटर फोटो लिए थे, और वो पानी जो गंगा के फिलर किनार में डालता है उसका फोटो दे रहे हैं, और फिर बांध के नीचे का पिक्चर मैं आपको दिखा रहा हूँ। नेक्स्ट, 2000 में हर साल जाता था, 2004 में मैं लास्ट बार वहां रिसर्च के काम से गया था, तो जहां पर अलगल ब्लूम था, अलगी फिलामेंटस अलगी भरा हुआ था, वहां लगभग 4 किलोमीटर लंबा 400 मीटर चौड़ा एक सैंड बार, एक मिट्टी का और बालू का इतना बड़ा, जो कि बाढ़ में भी नहीं डूबता है, तो गंगा नदी के बीच में बना हुआ, लोग वहां खेती करते हैं, झोपड़ी बना के रखते भी हैं कभी कभी। नेक्स्ट, और अब ये भागीरथी नदी का मैं दिखा रहा हूं, एक तो फरक्का में सुपर थर्मल पावर है, उसका भी सारा वेस्ट को डालते हैं किनाल में, और इस्कॉन का जो हेडक्वार्टर है नादिया जिला में, वो मैं दिखा रहा हूँ मायापुरी, ये फोटो। नेक्स्ट, अब इन सारी चीजों का नेक्स्ट बराज का क्या इम्पैक्ट हुआ है, आप ये देख लें कि हिलसार मछली का नाम सुना होगा, बंगाल के लोगों के लिए तो बहुत ही प्रिय है ये, लेकिन 1975 में फरक्का बैराज कंप्लीट होता है और 98% हिलसार मछली कोलैप्स कर दिया, उसके ऊपर नहीं मिलता है। आजकल घटना में भी बांग्लादेश से आता है ज्यादा हिलसार मछली, कुछ अपने घूमने से पकड़ते हैं, लेकिन फरक्का बनने के पहले ये कानपुर तक जमुना में भी और गंगा में ये हिलसार मछली मिलता है, इकोनॉमिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट मछली है हिलसार। ये इसी के लिए नेक्स्ट, अब ये देख लें कि किस तरह से कितना डिक्लाइन हुआ है, इलाहाबाद में मछली का जो कैच है
95% डिक्लाइन हो गया, बक्सर में 99% डिक्लाइन हो गया, भागलपुर में 70% डिक्लाइन हो गया। इतना बड़ा लॉस मछुआरों के लिए हुआ है, फिशरमैन के लिए, एक बहुत बड़ा हमारे समाज का वो सेक्शन है जिसकी लाइफ डिपेंडेंट थी फिशिंग पर, गंगा से क्या हासिल हुआ है। इन सारी चीजों को जब हम कभी भी कोई योजना बनाते हैं या कंप्लीट करते हैं तो तथ्यात्मक अध्ययन को होना चाहिए, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस जिसको कहते हैं इकोनॉमिक्स में, कि क्या खर्च और क्या लाभ। तो खर्च में कभी केवल रुपया हम जोड़ेंगे या फिर जितने भी सामाजिक लॉस हो रहा है, आर्थिक लॉस हो रहा है समाज के लोगों का, ध्यान देंगे। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आईवी टावर पर हम योजना बनाते हैं और वहीं से सारे चीज का अपना प्रचार प्रसार करते रहते हैं, मीडिया पांडिया मीडिया पांडिया ग्राम देव के कुछ और। अब ये गंगा का उदाहरण है, हर नदियों के साथ ही चाहे आपका यहाँ जो नदी निकल के जाती है उड़ीसा में आपका महानदी, उसकी भी दशा यही उड़ीसा में है। नेक्स्ट जो मैं बता रहा था आपको उस समय, जब इतना हुआ तो क्या हो गया नेक्स्ट, तो मैंने कहा ना कि कंस्ट्रक्शन जब 35,000 किलोमीटर हो गया तो क्या हालत हो गया कि 3 गुना बढ़ गया सुगर का फैक्टर एरिया, तो मैंने आपको डाटा दिया था। वेटलैंड का भी यही हालत हुआ है कि जब हम नदियों को किनारे तटबंध बना देते हैं कि पानी बाहर न जाए, देखिए तो नदियों का 3 कैरेक्टरिस्टिक है, बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है। एक है लॉन्गिट्यूडनल कनेक्टिविटी, यानी गौमुख से गंगा सागर तक कंटिन्यूअस गंगा जुड़ी हुई है, अलग अलग क्षेत्र में अलग जीव जंतु है, पानी का गुण अलग है लेकिन कंटिन्यूअस जुड़ी हुई है। बरसात के महीने में जब बाढ़ आती है तो लैटरल कनेक्टिविटी, पानी फैल गया 20 किलोमीटर में या फिर और दूर तक भी, वो जितने झील तालाब है सब उनको भर देगा पूरा। तो नदियों से और जो लेक है झील है उसमें एक्सचेंज होता है किस चीज का, बायोडायवर्सिटी, न्यूट्रिएंट और एनर्जी, तीनों का एक्सचेंज होता है। क्योंकि तालाब में या झील में मछलियां बच्चा नहीं देती हैं, मछली ज्यादा इंपॉर्टेंट जितना भी इंपॉर्टेंट मछली नदी में बच्चा देती है। अब वो बरसात के समय में जून जुलाई में बच्चा देती है, वो बच्चा फिर चला जाता है लेक में भी, क्योंकि तेज धारा में बह जाएगा, किनारे किनारे जाना चाहता है, फिर वहां से चला जाता है लेक, मछलियां को बता दिया। जब तटबंध बना दिए तो हमने तो लैटरल कनेक्टिविटी को काट दिया। वर्टिकल कनेक्टिविटी भी है जो मैं कह रहा हूं, कभी 50 फीट ऊंचा हो जाता है और कभी 50 फीट गहरा हो जाता है। नदी की ये तीनों कनेक्टिविटी नहीं रहेगी तो कोई नदी नहीं बचेगी, चाहे वो नदी दक्षिण भारत का हो, उत्तर भारत का हो, गंगा हो या कहीं का भी। तो वेटलैंड्स भी खत्म हो रहा है गंगा बेसिन में, क्योंकि ज्यादातर वेटलैंड में अभी जा नहीं रहा है तो सिल्ट से भर गया। मैं आप लोगों को शेयर करूं कि इसके सिंह साहब रहे हैं पिछला युद्ध में भाई चांसलर, दरभंगा के राजा को 16वीं शताब्दी में बहुत बड़ा अकाल हुआ था, तो आम लोगों को उन्होंने कहा कि तुम अपने खेतों में तालाब खोदो, मैं तुमको खाना दूंगा। और आज भी उस इलाके में लगभग हर एक किसान के पास अपना तालाब है, और इतनी सैकड़ों नदियां नेपाल से निकल के गुजरती है, वहां से छोटी बड़ी नदियां, वो बरसात में इतना ज्यादा मछली पैदा करती है, और इसीलिए मिथिलांचल में कल्चर ही हो गया उनका पान मखान और माछ, क्योंकि वो मछली वहां के तो ब्राह्मण दिखाते हैं, त्योहार में भी उनको धार्मिक काम में भी मछली का वो भोग लगा दिया। तो ये कल्चर तो भी आ गया था। आज उनकी सारे तालाब में मछलियां नहीं मिल रही है क्योंकि वो सारे तटबंध बन गए, साथ साथ बाढ़ के पानी जो नेपाल से आता था, जब तक तटबंध नहीं था या कहीं हम बहुत ज्यादा बांध नहीं बनाए थे, सारा पानी एक सप्ताह में निकल जाता था। आज जब पानी आता है तो चाहे वो हाईवे बनाए हो, रेलवे बनाए हो या तटबंध बना दिए हो, 6-6 महीना पानी में डूबा रहता है बहुत सारी जगह, और लोग रेलवे के किनारे सड़क के किनारे पड़ी झील में जिंदगी बसर करने के लिए मजबूर है, 3-3 महीने 4-4 महीने तो उसी में लग जाते। और आप कल्पना कीजिए गर्भवती महिलाओं का क्या दुर्दशा होगा, बच्चों को क्या दुर्दशा होगा, हो रहा है लोग खैरात को जीने को मजबूर है।
जबकि वो इलाका बहुत ही संपन्न इलाका माना जाता है। ये दुर्दशा हुआ है समय ज्यादा लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, है? चलिए ठीक है। हाँ तो नेक्स्ट, एक तो इस तरफ से आबादी भी बढ़ते जा रही है हमारा, तो उसका बना ही नहीं कुछ है। नेक्स्ट, और ये तो चलिए अलग अलग राज्यों का हम दिखा रहे हैं, उत्तराखंड में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में क्या स्थिति है, बंगाल में क्या स्थिति है। नेक्स्ट, इस तरह से हम प्रदूषित भी कर रहे हैं शहरों का गंदा पानी गंगा में गिरा करके। नेक्स्ट नेक्स्ट, ये तो कुछ डाटा है जिसमें जल ऑक्सीजन कितना है, पीओडी कितना है। चलिए नेक्स्ट, इसमें भी रिजुविनेशन की या जो मेजर डिस्चार्ज है उसका ये डाटा है, इसको छोड़ देते हैं। चलिए आगे बढ़े, कई जगह पर जो इंडस्ट्री फैक्ट्री लगाए गए थे तो आयरन रिफाइनरी का भी पानी जिसमें तेल काफी आता था गंगा में, तो मेरा ध्यान गया उसकी तरफ, तो मैंने उनको भी कहा कि आपका इतना महंगा पेट्रोल और डीजल का तेल आप जो कर रहे हैं गंगा में, आप अगर इसको अपने यहाँ वाटर रिसाइकलिंग कर लें और इसे तेल भी निकाल लें। बात समझ में आ गई रिफाइनरी वालों को। 1991 में उन्होंने ये काम किया, इनिशियल खर्च उनको आया 2 करोड़ रुपया, लेकिन वो उस समय के रेट से करने लगे कि सर 25 लाख रुपए सालाना बचत हमारा हो रहा है, जबकि उस समय पेट्रोल डीजल बहुत सस्ता था। आज के समय में तो सालाना उनको 1 करोड़ का बचत होता है, ये रुक गया था। नेक्स्ट, ये थर्मल पावर प्लांट से उन्होंने ब्रिज कभी गंगा में गिराया तो उसका ये स्थिति हो जाता है कि कभी कभी गंगा की मछलियां मरने लगती है उससे। नेक्स्ट, टॉक्सिक पोल्यूटेंट्स भी गंगा में काफी आ गए हैं, क्योंकि हम खेतों में पेस्टिसाइड से लेकर के फर्टिलाइजर और बहुत सारे तरह की चीजों का यूज करते हैं, तो वो सारे जीव जंतुओं में, फिश में भी, पानी में भी, सेडिमेंट में भी, डॉल्फिन में भी, कछुए में भी, सबके बॉडी में हमने स्टडी किया है कितना जहरीला रसायन उसके बॉडी में आ गया है, उसका ये डाटा कुछ नहीं दिया। नेक्स्ट, जिसकी जानकारी कभी थी ही नहीं हमारे यहाँ पर। नेक्स्ट, ये किनारे में लोग खेती करते थे, पेस्टिसाइड छिड़काव करते थे, वेजिटेबल्स उगाते थे गंगा में काफी, और सारे के सारे बहुत ज्यादा डीडीटी की मात्रा भी है, बाकी तरह के पेस्टिसाइड और पेस्टिसाइड भी है उसमें। इस पर भी काफी बेहद हमारा अध्ययन रहा है, ये अंतर्राष्ट्रीय कोलैबोरेशन में मैंने बहुत काम किया है इस पर। नेक्स्ट, ये बायोलॉजिकल बायोलॉजी को छात्र है तो समझते होंगे कि अगर छोटे से जीव में आप इतना छोटा सा समझ लीजिए कि छोटी छोटी मछलियों में 1-1 मिलीग्राम, अगर 10 मछली हम 10 मछली हम खा लिए तो हमारे बॉडी में तो चला गया 10 मिलीग्राम एक साथ, तो उसी तरह से छोटी मछली को बड़ी मछली खाया तो उसको बॉडी में गया 10 ग्राम, हम खा लिए तो फिर हिसाब से 10 बार खाए तो 100 ग्राम आ गया हमारे मिलीग्राम आ गया मेरे बॉडी में। और ये सारे के सारे कार्सिनोजेनिक है, खास करके जितने भी ऑर्गेनोक्लोरीन पेस्टिसाइड है वो कार्सिनोजेनिक है, कैंसर। आज देखिए कि बचपन में शायद ही किसी किसी के परिवार में कैंसर, आज शायद कोई परिवार नहीं बचा है जहाँ नहीं सुनने में आ रहा है कि कैंसर है वो हो गया है उस परिवार में। ये स्थिति हमारी हो गई है जो हम प्राकृतिक संपदा से छेड़छाड़ करते हैं। नेक्स्ट, ये माइक्रो पोल्यूटेंट्स और भी कई तरह के आए हैं जो नए नए केमिकल थे जिनकी खोज इंडिया में पता ही नहीं था, वो ये सब चीज हमने खोजा है। इसके लिए हम हमारा कोलैबोरेशन था जापान के लोगों के साथ में और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ इंडिया के साथ लोगों के साथ में, 20 देशों के बड़े टॉप साइंटिस्टों के साथ कोलैबोरेशन मेरा रहा है और 20 मेजर रिसर्च प्रोजेक्ट में अपने लाइफ में पूरा किया। नेक्स्ट, देखिए कि गंगा से इस तरह से लाइवलीहुड भी चलता था लोगों को, क्योंकि मछुआरे अपना वहां से मछली बचा के पकड़ते थे जिसको जीरा करता है, लोगों को उसको जो ऊपर देख रहे हैं आप हरा हरा घास जिसको लोग खो के ला रहे हैं, ये उत्तर प्रदेश में शारदा बराज के पास में बांग्लादेश से 70,000 शरणार्थियों को खतर में बसाया गया था, वहाँ एक सब ठंडा होता है चौड़े पत्ते का घास, उस घास से वो चटाई बनाते हैं, अब वो चटाई एक्सपोर्ट करते हैं दूसरे देशों में। ये तो 94 में मैं गया था तो उस समय का फोटो लिया हुआ है, आज भी हमारे लोग देख रहे हैं, लेकिन ऐसे चीजों पर ध्यान जल्दी जाता नहीं है, क्योंकि 70,000 लोग का जीवन चल चुका चल रहा है किस चीज से, घास से, अगर उसको हम डुबा देंगे घास खत्म कर देंगे और खेती कर देंगे तो फिर उनका क्या होगा। नेक्स्ट,
तरह से भी खेती हो रही है, बाली इतना निकाला जा रहा है कि गंगा का जो दशा है, जब खास करके 90 के दशक के बाद जब बिल्डिंग और रोड खुद बनने लगे, बालू रखना भी डिमांड हुआ है, तो हर पूरे देश में नदियों का हालत यही हो गया है। नेक्स्ट, बायो रिसोर्स गंगा में इतना हम लोगों ने उस समय इनिशियल जो स्टडी था ये डॉक्यूमेंट किए थे कि कौन सा कितना है। नेक्स्ट, उस जमाने में पॉलीकीट हमने खोज दिया था गंगा से, न्यू फाइंडिंग था। ऐसे ऐसे 500 नई प्रजातियों का खोज किया है जिस विज्ञान को जानकारी नहीं थी या फिर हमारे देश को जानकारी नहीं थी, ये गंगा से काम करने क्रम में हो गया है। तो ये सब रेस्टोर करने में मदद करता था, नदी के गुणवत्ता बनाए रखने में जीव जंतु कहीं तो मेन हाथ है। नेक्स्ट, मछलियां भी काफी थी, आज तो मछली मिल नहीं रही है, बड़ी बड़ी मछली तो और नहीं मिल रही है। नेक्स्ट, कितना डिक्लाइन हुआ है फिश कैच में। नेक्स्ट, और 93-95 में इंपीरियल कॉलेज लंदन के लोग मेरे पास आए थे, 2 साल तक प्रोग्रेशन चला, केवल पटना के पास में 30 किलोमीटर से 106 स्पीशीज मछलियों का आज भी वो स्पेसिमेन मेरे लेबोरेटरी में पटना यूनिवर्सिटी का रखा हुआ है। एक भी एक्जॉटिक स्पीशीज नहीं था, यानी दूसरे देश की मछली नहीं थी। और जब फिर 2007 और 2009 में हमने रिपीट किया उसी काम को, पूरे बिहार में किया, तो इतने सारे जो है उसको स्पीशीज आ गए एक्जॉटिक स्पीशीज। केवल आइकॉर्निया उस समय था हमारे यहाँ, जो कि वाटर हाइसिंथ या जो कहते हैं यहाँ, बाकी कोई दूसरी मछली सब नहीं मिलती थी। नेक्स्ट, बहुत ज्यादा किया है हम लोग एक्सप्लॉइटेशन। चलिए नेक्स्ट पढ़ाइए इसको, थोड़ा फास्ट करता हूँ। नेक्स्ट, क्योंकि टाइप भी काफी मिलता था गंगा में, तो कछुआ और घड़ियाल मगरमच्छ। नेक्स्ट, मैमल भी इसमें काफी थे, देखिए कछुआ का किस तरह से सिखा गंगा और शारदा नदी का भी फोटो है इसमें। नेक्स्ट, ये घड़ियाल और मगरमच्छ दोनों दो चीज है। घड़ियाल फिश ईटिंग क्रोकोडाइल का है, अब वो केवल गंगा का एंडेमिक स्पीशीज होकर आ गया है, पहले इससे जुड़े भी नहीं मिलता था पाकिस्तान में, कभी नहीं मिलता है। तो चंबल नदी में बहुत घड़ियाल है, मैं 20-20 घड़ियाल के साथ में रहा हूँ, जैसे आपके साथ में बैठा हूँ। घड़ियाल कुछ नहीं करता है, साई नेचर का होता है, वो अपना मुंह घुमा ले रहते हैं, मगरमच्छ खतरनाक है, वो पानी से बाहर निकल के 2 किलोमीटर जाके खींच के ले आएगा, घड़ियाल नहीं कभी करता है। लेकिन दुर्भाग्य ये है कि घड़ियाल आर सेफ टू ह्यूमन बीइंग बट नॉट फ्रॉम ह्यूमन बीइंग, लोग देखते ही चीजें मार, चूंकि दरअसल ही है कि मगरमच्छ है नहीं, तरह तरह की बहुत चिड़िया है वहां नदियों में। नेक्स्ट, ये डॉल्फिन का भी मैं दिखा रहा हूँ आपको, गंगा में डॉल्फिन फ्रेश वाटर डॉल्फिन है, जो दुनिया में केवल 3 ही प्रजाति मिलती है, सिंधु नदी में है, गंगा नदी में है और दक्षिण अमेरिका के अमेजन नदी में है। चाइना के नदी में मिलता था यादी नदी में, लेकिन 2006 में विलुप्त हो चुका है। तो डॉल्फिन पर विशेष रूप से मेरा काम रहा है, और शायद इसी कारण से 1992 में ही प्लानिंग कमीशन के मेंबर थे एस्टेट कासिम साहब, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में IUCN के चेयरमैन से ये कहते हुए मिलवाया कि मीट आवर डॉल्फिन मैन ऑफ इंडिया। तब से दुनिया वाले डॉल्फिन मैन ऑफ इंडिया ही कहते हैं। आप लोग को ये मेरे बारे में कुछ विशेष जानकारी चाहिए, अब गूगल में केवल इतना ही डालिए डॉल्फिन मैन ऑफ इंडिया, मेरा नाम डालने की जरूरत नहीं है, कोई पता डालने की जरूरत नहीं है, यू विल नो मेनी थिंग्स अबाउट मी। नेक्स्ट, इस तरह से गंगा में हमने तरह तरह के नाव से कभी राफ्ट से हम कर सर्वे करते रहे हैं, और बिल्कुल पूरे गंगा को किया है, हरिद्वार से गंगा सागर तक का कई क्षेत्र को कई बार रिपीट किया है। नेक्स्ट, बहुत सारे इस तरह के अवेयरनेस कंपेन भी हम चलाते थे, बहुत महत्वपूर्ण पर्व है बिहार में छठ पर्व, तो छठ के समय में गंगा में लाखों लोगों की भीड़ होती है, और उस समय हम बहुत तरह के बैनर पोस्टर बैनर ले करके भी घूमते थे और लोगों को अपना करते थे कि कैसे डॉल्फिन को बचाया जाए। और बाद में इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर के कॉल पर हमने डॉल्फिन आयोग का एक ऑल्टरनेटिव चुना, जो दुनिया में मैं पहला आदमी हूँ
और मछली मारते थे उसके तेल से मछुआ रहे उनको हमने फ्री ऑफ कॉस्ट मछली के जो घिसरा होता है जो ट्रांसप्लांट देते हैं वो सांप पर उससे तेल निकाल करके दिया गया खुद निकाल लो तो आसान तरीका है इससे मारो कभी नहीं पकड़े जाओगे ये तो सिर्फ वन टाइम है 7 साल की जेल और 25,000 का फाइन है और उसको मारने का आज तो यार दो नहीं तो पब्लिश हो गया था लंदन से और पूरे पंद्रह से तो लोगों को पता होगा अवेयरनेस कैंपेन हमने काफी किया है उसके लिए नेक्स्ट ये भी आपको जानकर खुशी होगी कि सम्राट अशोक ने पंचम शिलालेख लिखे तीसरी शताब्दी बिफोर क्राइस्ट उसने वाइल्ड लाइफ इन्वेस्टमेंट के लिए दुनिया का पहला आदेश पारित किया था हिंदुस्तान से जिस समय दुनिया के दूसरे देश के लोग ट्राइबल लाइफ लीड कर रहे थे हमारे यहाँ वन्य प्राणी संरक्षण कानून पारित हो रहा था और आज भी बचा हुआ है पंचम शिलालेख में इतिहास में कोई भी कुछ कर सकता है सम्राट उसमें डॉल्फिन का भी नाम आया उसमें गंगा की गुफा का कहते थे उसमें तो ये हमारे देश का ये परंपरा रहा है और आदिकाल से रहा है नेक्स्ट मैनेजमेंट पॉलिसी की जहां तक बात है तो स्ट्रीम पर नदी का जो फ्लो है वो एक मास्टर वेरिएबल है जिससे हम नदी को रिस्टोर कर सकते हैं या नदी को कंजर्व कर सकते हैं इस पर ध्यान देना बहुत जरूरी है कि फ्लो को कितना पानी हमको जरूरत होता है हम निकाले बाकी पानी पहले तो दें नदी में नेक्स्ट दूसरा पांच क्रूशियल कंपोनेंट जो है रिवर फ्लो का मैग्नीट्यूड फ्रीक्वेंसी ड्यूरेशन टाइम एंड रेट ऑफ चेंज ये हर घंटे पानी का प्रवाह चेंज करता है हर दिन तो करता ही करता है छोटा सा एक बालू का आइलैंड बन जाएगा अब देखेंगे नेक्स्ट डे वो क्या बन गया कहीं और बन गया ये डायनेमिकी में है नदी में और वही उसकी जान है जिसमें जीव जंतु से लेकर के नदियों की गुणवत्ता बनी रहे नेक्स्ट उस मैनेजमेंट प्रोटोकॉल में इकोनॉमिक यूज बाय प्रोटेक्टिंग इकोसिस्टम फंक्शन जो जरूरी है इंप्रूव करना नेक्स्ट सोसाइटी से देखिए इंटरेक्शन होना बहुत जरूरी समाज के लोगों के पास भी विज्ञान है ज्ञान है उनको प्राकृतिक संसाधन का आज भी ज्ञान है जो फैक्ट है कि हमारे जैसे पढ़े लिखे लोग उनसे जाकर भी जरूरी देते हैं उनसे बात करने में तो नहीं महसूस करते आदिवासी क्या नेक्स्ट क्या करना चाहिए तो साइंटिस्ट और जो पॉलिसी मेकर्स नीति निर्धारक हमारे हैं वो रिसर्च साइंटिफिक इंफॉर्मेशन जो है वो लोगों के साथ में जो इंपॉर्टेंट मैनेजमेंट बनाते समय साइंटिस्टों के सेंट्रिक होना चाहिए और साथ साथ लीडर मैनेजमेंट को प्रोवाइड करने वाला ये तो फोटोग्राफ है जो हम गंगा का सर्वे करके गंगा सागर तक जो गए थे अब ये नदियों के बारे में इसमें समय थोड़ा ज्यादा लग गया है इसलिए मैं ज्यादा नहीं बताऊंगा नेक्स्ट क्योंकि नदी जो है उसका फ्लड प्लेन जिसको कहते हैं किनारा जिस पर पानी नहीं रहता है वो समझ ले कि जैसे बड़े बड़े वृक्षों का छाल है बाढ़ अगर पूरे वृक्ष के बाग को आप हटा दें तो जल सूख जाएगा उसी तरह से नदी का अगर जो किनारा है उसको अगर खत्म कर देंगे आप वहां जो पेड़ पौधे हैं वो सॉइल बाइंडर है वहां जो मिट्टी है नदी जहां हजार दो हजार साल में खत्म होती वो हो सकता है कि अगले 50 साल 100 साल में तो ये ध्यान रखें कि जैसे हमारा स्किन है जैसे वृक्षों का छाल है वैसे ही नदियों का फ्लड प्लेन है नेक्स्ट चलिए इसमें रन करा देता हूं अब आप देखें कि इसमें रिवर्स आर थ्री डायमेंशनल जो मैंने बता चुका कि लॉन्गिट्यूडिनल लैटरल एंड वर्टिकल कनेक्टिविटी है नेक्स्ट हम लोग नदियों की बात तो करते हैं लेकिन चलिए नेक्स्ट रिवर एस्केप की बात नहीं करते हैं नतीजा क्या होता है नेक्स्ट बस जाते हैं जाकर के जहां चाह वही बना लेते हैं तो हम रिवर एस्केप को ही इन्वेंट कर दे रहे हैं नेक्स्ट ये लॉन्गिट्यूडिनल इलेक्ट्रिकल जो वर्टिकल ट्रांसफर है ये और साइंटिफिक जो चीजें हैं जियोलॉजिकल ये मैं यहाँ पर समझाने की कोशिश कर रहा हूँ नेक्स्ट इतने सारे जुड़े हुए हैं रिवर फ्लो जियो मॉर्फोलॉजी से जुड़ा हुआ है रिवर मॉर्फोलॉजी से जुड़ा हुआ है जियोलॉजी क्लाइमेट वेजिटेशन फौना
litter form, erosion, nutrient, organic matter, water quality, organism, ये फिर ये चाल सब मिल करके किसी प्राकृतिक संसाधन को सही नदियों को भी बचा कर रखते हैं। नेक्स्ट चलिए इसके आगे बढ़ाइए। मॉर्फोलॉजी का अलग अलग जगह पर अलग तरह की मॉर्फोलॉजी होता है, थोड़ा लंबा खींच जाएगा इसलिए आगे बढ़ा लीजिए। हाँ आगे बढ़ाइए। इतने बड़े बड़े ये सारे मछलियाँ मिलती थी, लेकिन अब तो मुश्किल लग रहा है कि हिमालय में महासीर मछली बड़ा फेमस मछली है, अब तो लग रहा है शायद नहीं बचेगा, संभव नहीं लग रहा है। चलिए नेक्स्ट, फ्लोरेजिंग में भी नेक्स्ट इतने तरह के कीट पतंगे सब आते हैं, नैतिक होना है, बहुत सारे टैंकर भी है। नेक्स्ट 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 क्योंकि एक चीज आप तक समझ लेते हैं, रिवर कॉन्टिन्यू कॉन्सेप्ट दिया गया 1980s में ही, यानी कंटिन्यूअस है रिवर और ये टू एंड, उसको बचा कर रखना जरूरी है, नहीं तो लगने नहीं चाहिए। ये फ्लड पल्स का कॉन्सेप्ट आया। फ्लड पल्स क्या है कि नदी जब सूख गई है बिल्कुल तो नीचे बाढ़ में धीरे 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 बढ़ती है, तो हमारा ऐसा पल्स चलता है, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे, नदी में जो हुई है उसका पल्स को जिंदा रखना बहुत जरूरी है। हमारा पल्स नहीं रहेगा हम जीवित नहीं रह सकते, नदियां भी नहीं जीवित रह सकती। नेक्स्ट चलिए नेक्स्ट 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 हिमालय में कभी तो इतने वेजिटेशन होते थे, कभी तो पूरा नंगा भी हुआ है। नेक्स्ट दिखाता हूँ, चलिए ये देख लीजिए क्या हो गया है। नेक्स्ट मोस्टली फोटोग्राफ किया हुआ है मेरा अपना, और वाटर क्वालिटी का क्या कहना है, कितना गंदगी इंडस्ट्री अब जा रहा है सर। नेक्स्ट सो वी नीड टू व्हाट नीड टू बी डन फॉर रिकवरी ऑफ रिवर हेल्थ, रेस्टोरेशन ऑफ हैबिटेट, रेस्टोरेशन ऑफ फ्लो रेजिम, रेस्टोरेशन ऑफ रिपेरियन फ्लड प्लेन एरिया, प्रिवेंशन ऑफ प्रदूषण, रेस्टोरेशन ऑफ कैश, सारी चीज बिंदुओं पर मैंने कुछ ना कुछ आपको बताया है। नेक्स्ट सो वी मस्ट रियलाइज कि ह्यूमन डिमांड्स ऑन वाटर अवेलेबल फ्रेश वाटर सप्लाई कंटिन्यूस टू ग्रो, ग्लोबल पॉपुलेशन इंक्रीज, हमें कहीं ना कहीं अपने को कंट्रोल करना पड़ेगा कि कितना जरूरत है। जैसा मैंने कहा कि एक बार भी पानी से प्यास ना नहीं हो सकता है, और जब न रहता पानी खत्म तो करते क्या, एक मग पानी से मुंह भी धो लेंगे दाढ़ी भी बना लेंगे, और जब है तो फिर तो नल खोल के अपना मुंह भी धोएंगे दाढ़ी भी बनाएंगे, जाएगा हजार मीटर पानी जाए, क्या फर्क पड़ता है, बदलना पड़ेगा हमारे सोच को। नेक्स्ट प्रशासन के बारे में बता चुका हूँ मैं। नेक्स्ट नेक्स्ट चलिए तो राइन नदी का एग्जाम्पल दिया हुआ है। नेक्स्ट ये है मित्रों हमारा अंतिम स्लाइड। मेनी मेनी थैंक्स, मैंने काफी समय आपका दिया, प्रयास किया कि कॉम्प्रिहेंसिव समग्रता से मैं बता दूं, और यही हमारा नारा है कि आदमी के साथ गंगा की डॉल्फिन भी बचे, गंगा भी बचे। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, sir, for sharing the information. As sir has told us about the holiness of River Ganga, not only by maintaining or conserving the river, but also the maintaining the ecological system of River Ganga. As a researcher, I have honestly found the data which you have provided in your slide is very useful for us for the research purpose, mainly the flood forecasting, or we can predict the flood so that we can help the government for the conservation of ecological system. So thank you once again, sir, for your information. Now I would like to request our honorable Vice Chancellor sir and respected Birani sir to honor our guest with memento and Guru Prasad.
With this felicitation of guest, I am handing over to my colleague, Dr. Radhika Chandrakar ma'am, to present vote of thanks. धन्यवाद सर। सर्वप्रथम श्री आर्य सरकार विश्वविद्यालय के माननीय कुलाधिपति एवं संरक्षक अनंत श्री विभूषित संत शिरोमणि श्री रविशंकर जी महाराज जी के चरणों में श्रद्धा सुमन समर्पित करते हुए आज के विषय रिस्टोरेशन ऑफ इकोलॉजिकल इंटीग्रिटी ऑफ रिवर गंगा अपॉर्चुनिटीज एंड चैलेंजेस विषय पर आज की नॉन स्पीकर के रूप में मंजा सिंह माननीय कुलपति श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी कटरा जम्मू एवं कश्मीर प्रोफेसर रविंद्र कुमार सिन्हा सर का समस्त विश्वविद्यालय परिवार की ओर से हार्दिक धन्यवाद ज्ञापित करते हूँ कि आपने इस गुण विषय को बहुत ही सरलता एवं सहजता के साथ हम सभी के बीच प्रेषित किया। माँ गंगा हमेशा से भारतीय संस्कृति का मूलभूत आधार रही है और हमने अपने व्यवहार अपने सोच से उसकी सुंदरता को किस तरह कुरूपता में बदला और उसकी विषाक्तता आपदा के रूप में हमें हमेशा इन दिनों हम झेल रहे हैं कुछ गत वर्षों से। ये निश्चित ही हम सभी के लिए मानवीय जाति के लिए बहुत ही अभिशाप स्वरूप बनकर उभर रहा है। उन अभिशापों से और उन समस्याओं परिस्थितियों से हम सभी को अवगत कराने साथ ही उन अभिशापों को हम कैसे दूर कर सकते हैं उन सभी के लिए क्या रास्ते निकल सकते हैं क्या हम उपाय अपना सकते हैं उन सभी विषयों पर प्रकाश डालने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। निश्चित ही आपने जिस तरह माँ गंगा के ऊपर कार्य किया है उसे बचाने के लिए और किस तरह समस्या उभरी है आज हम आपको गंगा पुत्र के नाम से भी कह सकते हैं तो निश्चित ही पुनः आपका आत्मा लोग हमारे बीच किसी आशा के साथ आपका समस्त विश्वविद्यालय परिवार की ओर से कृतज्ञता ज्ञापित करती हूँ। साथ ही विश्वविद्यालय के माननीय प्रतिकुलाधिपति श्री हर्ष गौतम सर एवं मज्जा से माननीय कुलपति महोदय डॉक्टर एस के सिंह सर एवं डीन एकेडमिक अफेयर्स डॉक्टर आर आर एन बिराली सर का भी मैं धन्यवाद ज्ञापित करती हूँ कि आपने आपके निर्देशन एवं मार्गदर्शन से व्याख्यान श्रृंखला में हम विभिन्न विषयों को सुन पा रहे हैं। सुन पाने के साथ साथ ही हम उसे समझने और आत्मसात करने का अवसर भी प्राप्त कर रहे हैं। साथ ही इस सभागार में उपस्थित समस्त डीन्स एकेडमिशियंस एचओडीज और स्कॉलर्स स्टूडेंट्स साथ ही टेक्निकल टीम टीचिंग स्टाफ एंड नॉन टीचिंग स्टाफ आप सभी का भी हार्दिक धन्यवाद ज्ञापित करते हो कि आपके प्रेजेंस से साथ ही इस उत्सुकता के साथ आपने जो इस कार्यक्रम को सफल बनाया यह बहुत ही सराहनीय रहा और हम सब सफलतम कार्यक्रम की ओर आगे बढ़ पाए। इसी आशा एवं विश्वास के साथ कि प्रोफेसर रविंद्र कुमार सिन्हा सर का पुनः आगमन विश्वविद्यालय में हो एवं प्राकृतिक आपदाओं के संरक्षण संबंधी विषयों को हम पुनः सुन पाए मार्गदर्शन प्राप्त कर पाए सहेजने में संजोने में ऐसी आशा करती हूँ कि आपका मार्गदर्शन सदैव हम सभी को मिलता रहे। पुनः कृतज्ञता ज्ञापित करती हूँ आपके प्रति सर। धन्यवाद सर। समस्त आपका धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ। कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मंचासीन अतिथियों से आज्ञा पाकर समापन की ओर आगे बढ़ते हुए आप सभी से निवेदन करूंगी राष्ट्रगान के लिए अपने स्थान पर खड़े हो जाएं। जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा उत्कल गंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल तब शुभ नामी जागे तब शुभ आशीष मागे गावे तब जय गाथा जन गण मंगल गा
धन्यवाद धन्यवाद बंद कर दूं फिर।